अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज का हमारा टॉपिक है सिरोलिन सिरप। आज हम बात करेंगे कि सिरोलिन सिरप क्या है और इसके क्या क्या इस्तेमाल हो सकते हैं। प्रेगनेंसी और डोज की बात करेंगे और लास्ट में हम इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में बात करेंगे। सिरोलिन सिरप ये एक कफ सप्रेसेंट प्लस डीकंजेस्टेंट मेडिसिन है और ये सिर्फ सिरप की फॉर्म में अवेलेबल है। और इसमें जो फार्मूला यूज़ हुआ है उसका नाम है अमोनियम क्लोराइड प्लस डाइफेनहाइड्रामिन प्लस थियोफाइलिन प्लस मेंथोल। यानी कि इसमें 4 फार्मूले यूज़ हुए हैं। एक का नाम है अमोनियम क्लोराइड, दूसरे का नाम है डाइफेनहाइड्रामिन, तीसरे का नाम है थियोफाइलिन और चौथे का नाम है मेंथोल। जो अमोनियम क्लोराइड है ये इसमें होता है 30 मिलीग्राम पर 5 ml और डाइफेनहाइड्रामिन जो है ये इसमें होता है 8 मिलीग्राम पर 5 ml और थियोफाइलिन जो है ये इसमें होता है 32 मिलीग्राम पर 5 ml और मेंथोल जो है ये 0.98 मिलीग्राम पर 5 ml की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। ये था सिरोलिन सिरप का इंट्रोडक्शन। अब हम इसके यूजेस के बारे में बात करते हैं कि वो कौन सी ऐसी कंडीशंस हैं जिनमें आप सिरोलिन सिरप का यूज़ कर सकते हैं। सिरोलिन सिरप को आप कफ में यूज़ कर सकते हैं अगर आपको खुशक खांसी आ रही है या फिर आपको बलगम वाली खांसी आ रही है, तो फिर इन दोनों कंडीशंस में आप सिरोलिन सिरप का यूज़ कर सकते हैं। और सिरोलिन सिरप को आप कफ एसोसिएटेड विद नेज़ल एलर्जी में भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपकी नोज़ में एलर्जी हो गई हो और उस एलर्जी की वजह से आपको खांसी आना शुरू हो गई हो, तो फिर इस कंडीशन में भी आप सिरोलिन सिरप का यूज़ कर सकते हैं। और सिरोलिन सिरप का एक अहम यूज़ ये है कि आप इसको ब्रोंकियल स्पैज़म में भी यूज़ कर सकते हैं। ब्रोंकियल स्पैज़म जो है ये एक ऐसी कंडीशन है जिसमें आपके फेफड़ों में जो नालियाँ होती हैं जिनको हम कहते हैं ब्रोंकियल ट्यूब्स, उनमें तंगी आना शुरू हो जाती है और फिर इसकी वजह से आपको सांस की तंगी होना शुरू हो जाती है और आपकी चेस्ट में दबाव पड़ना शुरू हो जाता है। इस कंडीशन में भी आप सिरोलिन सिरप का यूज़ कर सकते हैं। और सेम इसी तरह आप इसको चेस्ट कंजेशन में भी यूज़ कर सकते हैं। चेस्ट कंजेशन जो है ये एक ऐसी कंडीशन है जिसमें आपकी छाती जो है वो जाम हो जाती है। इसमें एक्चुअली ये होता है कि आपके फेफड़ों में जो नालियाँ होती हैं उनमें बलगम इतनी जमा हो जाती है कि वो बंद होना शुरू हो जाती हैं। इस कंडीशन में भी आप सिरोलिन सिरप का यूज़ कर सकते हैं। और सिरोलिन सिरप का एक अहम यूज़ ये है कि आप इसको एस्थमेटिक कफ में भी यूज़ कर सकते हैं। अगर किसी शख्स को दमा हो और दमे के साथ आपको खांसी आ रही हो या फिर आपको दमे वाली खांसी है, तो फिर इस कंडीशन में भी आप सिरोलिन सिरप का यूज़ कर सकते हैं। और सिरोलिन सिरप का एक अहम यूज़ ये भी है कि आप इसको ब्रोंकाइटिस में भी यूज़ कर सकते हैं। ब्रोंकाइटिस जो है ये एक ऐसी कंडीशन है जिसमें आपके फेफड़ों में जो ब्रोंकियल ट्यूब्स होती हैं उनमें इन्फेक्शन हो जाती है और फिर इस इन्फेक्शन की वजह से वो डैमेज होना शुरू हो जाती हैं और उनमें स्वेलिंग आना शुरू हो जाती है। तो इस केस में ये सिरप क्या करता है कि आपके फेफड़ों के अंदर जो नालियाँ होती हैं और उनमें जो स्वेलिंग होती है ये उस स्वेलिंग को ख़त्म कर देता है और फिर इसकी वजह से आपकी सांस की जो तंगी होती है या फिर उनमें जो बलगम जमा हुई होती है वो आपकी बॉडी से बाहर निकल जाती है। सो इस कंडीशन में भी आप सिरोलिन सिरप का यूज़ कर सकते हैं। और सिरोलिन सिरप को आप रेस्पिरेटरी ट्रैक कंजेशन में भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपकी सांस की नाली बंद हो गई हो या फिर उसमें स्वेलिंग हो गई हो या फिर उसमें रेडनेस होना शुरू हो गई हो या फिर वो दुखती हो, तो फिर इस कंडीशन में भी आप सिरोलिन सिरप का यूज़ कर सकते हैं। और सिरोलिन सिरप का एक अहम यूज़ ये है कि आप इसको एम्फीज़ीमा में भी यूज़ कर सकते हैं। एम्फीज़ीमा जो है ये भी आपके फेफड़ों की ही एक कंडीशन है और इसमें ये होता है कि आपके फेफड़ों में जो एयर सैक्स होती हैं जिनको हम कहते हैं एल्वियोलाई, वो डैमेज होना शुरू हो जाती हैं जिसकी वजह से आपको शदीद किस्म की सांस की तंगी होना शुरू हो जाती है। आपका सांस जो है वो हर टाइम फूला हुआ रहता है और ये कंडीशन उन लोगों में ज़्यादातर होती है जो स्मोकिंग करते हैं। स्मोकिंग की वजह से आपके फेफड़े जो हैं वो ख़त्म होना शुरू हो जाते हैं। सो इस कंडीशन में भी आप सिरोलिन सिरप का यूज़ कर सकते हैं। और सिरोलिन सिरप का एक अहम यूज़ ये भी है कि आप इसको वीज़िंग में भी यूज़ कर सकते हैं। वीज़िंग जो है ये एक ऐसी कंडीशन है
जिसमें आपकी सांस के साथ सीटी की आवाज़ आना शुरू हो जाती है। और ये कंडीशन भी तब होती है जब आपके फेफड़ों में इन्फेक्शन हो और आपके फेफड़ों में बलगम हो। तो फिर इसकी वजह से जब आप सांस लेते हैं तो उस दौरान आपकी सांस में से सीटी की आवाज़ आना शुरू हो जाती है। इस कंडीशन में भी आप सेरोलिन सिरप का यूज़ कर सकते हैं। ओवरऑल अगर हम बात करें तो सेरोलिन सिरप जो है ये एक खांसी का सिरप है। अगर आपको किसी भी तरह की खांसी आ रही हो, स्पेशली अगर आपको बलगम वाली खांसी है, या फिर आपको सांस की तंगी रहती है, या फिर आपको दमा है, या फिर आपने स्मोकिंग इतनी की है कि आपके फेफड़े ख़त्म हो चुके हैं, तो फिर इस केस में आप सेरोलिन सिरप का यूज़ कर सकते हैं। ये सिरप क्या करता है कि आपके फेफड़ों में जितने भी स्मूथ मसल्स होते हैं ये उनको रिलैक्स कर देता है, और फिर इसकी वजह से आपके फेफड़ों में जितनी भी तंगी होती है वो ख़त्म हो जाती है। और फिर इसकी वजह से आपके फेफड़ों में जो बलगम जमा हुई होती है वो भी आपके फेफड़ों से बाहर आना शुरू हो जाती है, और आपकी जो सांस होती है वो बहाल होना शुरू हो जाती है। सो यही थे इसके यूजेस। अब हम इसकी डोज के बारे में बात करते हैं। अगर आपकी एज 18 साल से ज़्यादा है तो फिर आप सेरोलिन सिरप के 1 से 2 चम्मच दिन में 3 से 4 मरतबा तक यूज़ कर सकते हैं। और इसकी जो मैक्सिमम डोज़ है वो आप एक दिन में इस सिरप को 4 मरतबा तक यूज़ कर सकते हैं। इससे ज़्यादा बार इस सिरप को यूज़ नहीं करना चाहिए। और सेरोलिन सिरप को यूज़ करने का तरीका ये होता है कि आप इस सिरप के 2 चम्मच खाना खाने के बाद कभी भी यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपके सीने में बहुत ज़्यादा बलगम है या फिर आपको सांस की तंगी हो रही है तो फिर इस केस में आप इसके 2 चम्मच अगर नीम गर्म पानी में मिलाकर यूज़ करते हैं तो फिर इससे आपको और अच्छे रिज़ल्ट मिलेंगे। और अगर हम बात करें बच्चों की, तो बच्चों में इस सिरप को यूज़ किया जा सकता है। अगर आपका बच्चा 2 से 6 साल का है तो फिर आप उसको हाफ़ टी स्पून दिन में 2 से 3 मरतबा तक यूज़ करवा सकते हैं। और अगर आपका बच्चा 4 से 6 साल का है तो फिर आप उसको 1 चम्मच दिन में 3 से 4 मरतबा तक यूज़ करवा सकते हैं। और अगर आपका बच्चा 6 से 12 साल के दरमियान में है तो फिर आप उसको 1 एंड हाफ़ टी स्पून दिन में 3 से 4 मरतबा तक यूज़ करवा सकते हैं। और अगर हम बात करें प्रेगनेंसी की, तो प्रेगनेंसी में ये FDA कैटेगरी सी में फ़ॉल करता है, जिसका मतलब ये है कि ये सिरप प्रेगनेंसी में सेफ़ नहीं है। प्रेगनेंसी में इस सिरप को यूज़ ना करें। और ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स जो हैं उनमें भी ये सिरप रिकमेंडेड नहीं है। यही थी इसकी डोज। अब हम इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में बात करते हैं कि अगर आप सेरोलिन सिरप का यूज़ करते हैं तो आपको क्या क्या नुकसानात हो सकते हैं। सेरोलिन सिरप को यूज़ करने से आपको हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन हो सकता है, यानी कि आपकी स्किन के ऊपर रैशेस या फिर उसमें एलर्जी हो सकती है। और आपको नोज़िया या फिर वॉमिटिंग हो सकती है, यानी कि आपको उल्टी या फिर मतली आना शुरू हो सकती है। और आपको डायरिया हो सकता है, यानी कि आपको लूज़ मोशन आना शुरू हो सकते हैं। और आपके पेट में दर्द हो सकती है। और आपको डिज़ीनेस हो सकती है, यानी कि आपको थोड़ी बहुत नींद आना शुरू हो सकती है। और आपके सर में दर्द हो सकती है। और इसका एक अहम साइड इफ़ेक्ट ये है कि आपको ड्राउज़ीनेस हो सकती है, यानी कि आपको सारा दिन नींद जैसा फ़ील हो सकता है। और आपकी आंखों में धुंधलापन हो सकता है। यही थे सेरोलिन सिरप के यूजेस, डोजेज एंड साइड इफ़ेक्ट्स। आज की वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को प्रेस करें।